हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस एवरीवन, कैसे हैं सब भाई? ठीक ठाक है, खैर खैरियत से। अभी हम जा रहे हैं बाइक की ट्यूनिंग कराने और घर से निकले और मेरे साथ बाबा है और मैं हूँ। साथ चलते हैं मोटरसाइकिल की दुकान पर, उधर जाके ट्यूनिंग कराते हैं। ट्यूनिंग करा के फिर आपसे मिलते रहेंगे साथ सही है। और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल पर जाके सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और मस्त जाके शेयर करें वीडियो को। और आज का व्लॉग करते हैं शुरू। कराची ऑटो तो अभी फिर इंशाल्लाह मोटरसाइकिल का काम शाम कराते हैं, सर्विस करा के फिर आपको साथ बताते रहेंगे। सही है गाइस, अभी तो चलते हैं, नमाज का टाइम हो जाता है, फिर अभी नमाज़ पढ़ते हैं। देन फिर उसके बाद आगे मोटरसाइकिल का काम कराते हैं। उस्ताद जी भी आ गए, उस्ताद जी गए हुए थे, कोई छोटा कोई उनका कोई काम था, कोई छोटा सा, वो करके आए हैं। तो फिर अभी नमाज का टाइम हो गया है, ज़ोर की नमाज़ पढ़ते हैं। फिर नमाज़ पढ़ के आगे दुकान पे फिर आपको उस्ताद जी से भी मिलाएंगे। बड़ा अच्छा कारीगर है यार मोटरसाइकिलों का, बड़ा बेहतरीन इंसान है, बड़ा ज़बरदस्त मोटरसाइकिल तैयार करके देता है। और इंशाल्लाह आपको मैं बताता रहूँगा, साथ जुड़िए रहिएगा। और अभी सबसे पहले नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज़ पढ़ के फिर आपको इंशाल्लाह मिलते हैं नमाज के बाद। हेलो गाइस, अभी नमाज़ पढ़ के आ गए हैं, ज़ोर की नमाज़ पढ़ी है। नमाज़ पढ़ के फिर अभी जाते हैं उधर उस्ताद जी के पास। क्या पता मुझसे काम शुरू किया है कि नहीं किया, अभी तक मुझे उम्मीद नहीं किया होगा, क्योंकि आगे एक दो मेरे आने से पहले मोटरसाइकिल खड़े हुए थे। और अभी जाते हैं, देखते हैं हमारी बारी आई है कि नहीं आई, अपनी बारी का इंतज़ार करते हैं। सही है। अस्सलाम वालेकुम गुलाम भाई, क्या हाल है? ठीक है बड़े कोई बोलना, मेरा मैसेज देना इंशाल्लाह, क्यों नहीं, ये वीडियो के जरिए आपको पास है ना। हाँ जी बिल्कुल है, आपको याद करेंगे। सलाम दुआ भी कर दे मेरे व्यूअर्स को, मेरे व्लॉग्स का। ये नहीं उसको बोले, यही व्हाट्सअप नंबर भी है। हाँ जी, इस पर इनका नंबर भी डायल कर दें। मैं कर देता हूँ व्हाट्सएप। और गुलाम भाई ठीक ठाक है? खैर काम शाम कैसा जा रहा है? ठीक ठाक जा रहा है। और मेरे व्यूअर्स इनके पास आए, कराची मोटर्स नाम है, बिल्कुल इनकी बहुत अच्छी सर्विस है। और अल्हम्दुलिल्लाह इतना मुतमिन कर देते हैं इंसान को कि आपको कोई शिकायत का मौका नहीं देने देते गुलाम भाई। और बहुत ही माशाल्लाह अच्छे इंसान है, बहुत ही इंसान अच्छे होने चाहिए। बिल्कुल। और ठीक है गुलाम भाई, ठीक है, ये चीज़ें रहनी है, इंसान का अखलाक अपना होना चाहिए जी। ठीक ठाक। और इस तरह हमारा मोटरसाइकिल भी इन्होंने ठीक कर दी जल्दी से। और ये बाबा है, तो फिर चलते हैं। तो और दूसरा मैं गया था सर्विस करवाने मोटरसाइकिल की, ऑयल चेंज ट्यूनिंग वो भी हो गई। मैं नमाज़ पढ़ने गया, मैंने कहा जाऊँगा वीडियो बनाऊँगा, मतलब नहीं बनी। तो फिर अभी उसके बाद मैं गया, नमाज़ पढ़ के आया हूँ, तो फिर आगे सब कुछ हुआ था। तो फिर मैं उधर से आ गया था घर पे, फिर मैंने बाबा को घर पे छोड़ा, बाबा को घर पे छोड़ के फिर मैं इधर निकल आया। फिर मैंने दो चीज़ें करवानी, बैटरी चेंज करवाई है और एक दो काम थे वो करवाए हैं। गाइस आज बहुत हालत ख़राब हो गई है, रोज़े से बहुत टाइट बनी हुई है, मतलब कि बहुत टाइट रोज़ा लग रहा है, प्यास बहुत ज़ोर की लग रही है। और बस ये आया हूँ दुकान पे इन भाई के पास, और मोटरसाइकिल का काम करवा रहा हूँ, थोड़ा सा काम करवा के फिर इंशाल्लाह घर चलते हैं। फिर असर की नमाज़ भी पढ़नी है इंशाल्लाह, नमाज़ पढ़ के फिर भी आपको बताएंगे साथ में। और ये इंशाल्लाह आज बहुत रोज़ा लग रहा है, ओए अल्लाह।
गाइस मैं आ गया था मोटरसाइकिल रिपेयरमेंट कराया, मोटरसाइकिल ठीक ठाक करा के आ गया था। फिर उसके बाद थोड़ा सा मॉडिफाई भी कराना था, लाइटें शाइटें ठीक करवानी थी, आयरन शायरन का कोई मसला था, वो थोड़ा सा काम था, वो करवा के फिर मैं जल्दी आ गया क्योंकि रोज़ा भी लग रहा था बहुत शदीद किस्म का। वो रोज़ा तो बहुत ही हालत में ही टाइट हुई थी रोज़े से। तो फिर इंशाल्लाह आपको उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। आपने मस्त लाइक शेयर और मैं सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, ओके। और तब तक के लिए, अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह नेगेबान, ओके, बाय बाय।